इस सर्दी ना आपको कफ होगा ना कोल्ड होगा। अगर आपने लौंग और इलायची को मेरे बताए फॉर्मूले से खाना शुरू कर दिया ना, तो ना आपके बच्चों को भी कोल्ड और कफ नहीं होगा। आपको क्या करना है, छोटी इलायची 5 और छोटे लौंग 5 को अच्छे से तवे पे भून लेना है। थोड़ा सा भूनने के बाद आपको अच्छे से इसको पीस लेना है, दरदरा कर लेना है। फिर 1 चम्मच शहद में चुटकी भर डालना है ये मिश्रण, और इसे आपको 1 चम्मच रोज खा लेना है। आपको इस मिश्रण को हफ्ते में 2 बारी खाना है, और आप अपने बच्चों को इस मिश्रण को 1 बारी दे सकते हैं। ना आपके बच्चों को ना आपको कोल्ड और कफ उनके पास भी नहीं आएगा। ये मैं लिख कर देने को तैयार हूँ। आप मेरी ये वीडियो उन सभी से शेयर कर सकते हैं जिन्हें सर्दियां आते ही कोल्ड और कफ हो जाता है, या जो सर्दियां आते ही बीमार पड़ने लग जाते हैं।